कमियां तो अगर ढूंढी जाए तो ऐसा संसार में कोई भी व्यक्ति नहीं है जिसके अंदर कमियां नहीं है अगर उसकी विशेषता देखी जाए तो फिर देखने वाली की नजरिया होनी चाहिए क्योंकि इस कार्यक्रम में जो हुआ है तो इसमें हमें नहीं लगता है कि कोई अश्लीलता का प्रदर्शन हुआ है अगर किसी को लगता है कि इसमें अश्लीलता है क्योंकि अश्लीलता हम उसको बोलते हैं जो अभद्रता हम उसको बोलते हैं जो मुंह से शब्द गलत निकले और अश्लीलता हम वो बोलते हैं कि अपनी शिष्टाचार को भूल जाए एक दूसरे को टच करना पकड़ना मतलब तो ऐसा इसमें कुछ भी अगर किसी को लगता है तो उसके लिए हम तो सॉरी पहले से ही बोल रहे हैं और सॉरी बोलते हैं समाज कभी भी कहीं भी कार्यक्रम के जरिए ही एक दूसरे के साथ मिलना बैठना उठना बोलना तो इस कार्यक्रम का एक ही उद्देश्य था धर्म और समाज की एकता के लिए